तक के आपको आने का लगभग 2 आवर्स पड़ेंगे, जो 30 किलोमीटर पड़ते हैं। तो इस बड़ी खूबसूरत का नज़ारा का आनंद लीजिएगा। और वादियाँ भी काफ़ी खूबसूरत है और पीछे काफ़ी मौसम क्लियर है। तो आज आप सभी मेरे साथ ट्रॉफिक का एरिया का या व्यू का आनंद लीजिए।